दोस्तों, कल हमने आपको सूखी खांसी में यूज़ होने वाला सिरप के बारे में टस्क्यू डीएक्स के बारे में बताया था। आज हम बलगम वाली खांसी में यूज़ होने वाला सिरप टस्क्यू एक्स के बारे में बता रहे हैं, जो सांस की नली में जमा हुआ बलगम, फेफड़ों में जमा हुआ बलगम को पतला कर बाहर निकालने का काम करता है। आप टस्क्यू एक्स सिरप 5 ml दिन में 3 बार ले सकते हैं। किसी भी दवा को यूज़ करने से पहले आप अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें।